नमस्ते, आई एम जेविन डॉक्टर सपना और आज का जो सेशन है इसमें हम डिस्कस करेंगे अबाउट द वेरियस कॉन्सेप्ट्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, यानी संविधानवाद के विभिन्न धारणाएं। जनरली देर आर यू कैन से थ्री काइंड्स ऑफ या थ्री टाइप्स ऑफ कॉन्सेप्ट्स ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म। द फर्स्ट वन इज अ वेस्टर्न कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म, then there is a communist concept of constitutionalism, and there is a constitutionalism in developing countries. Now generally this concept, yani western concept, this concept can be found in western democratic states and America. It has two elements. To limit the power of government, there are some methods adopted by western countries, एंड दीज आर जनरली वेस्टर्न कॉन्सेप्ट में जो चीज़ दिख रही है, जैसे आपके सामने है कि जनरली देर आर द आपके यहाँ हैं द कॉन्सेप्ट कैन बी फाउंड इन वेस्टर्न डेमोक्रेसी स्टेट्स एंड अमेरिका। इसकी जो दो एलिमेंट्स है ऑफ द ट्रेडिशनल ऑफ लिमिटेड गवर्नमेंट, टू लिमिट द पावर ऑफ गवर्नमेंट देर आर सम मैथड्स अडेप्टेड बाई वेस्टर्न कंट्रीज, और ये हैं द रूल ऑफ लॉ, प्रोविजन्स ऑफ फंडामेंटल राइट्स एंड लिबर्टीज, division of power, separation of power, decentralization of power, and independent and impartial judiciary. Second, isme ye hai ki there is a doctrine of the political responsibility in the western concept of constitutionalism, yani the second element of constitutionalism is the responsibility which is taken by every organ and official of the government towards public opinion. To gain this political responsibility, there are various methods adapted, just like the regular election at proper intervals, freedom of press, public opinion, public for political parties, tradition and social pluralism. So concept of limited government and doctrine of responsibility is the fundamental basis of the constitutionalism in Western constitutionalism. सो जनरली हम ये कह सकते हैं कि जो वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है, यानी आपका जो एक ये वेस्टर्न संविधानवाद में जो एक साध्य तत्व है कि व्यक्ति की स्वतंत्रता और साधन तत्व यानी सीमित सरकार है। उदार लोकतंत्र में संविधानवाद का जो प्रमुख आधार है वो संस्थागत व प्रक्रियात्मक प्रतिबंधों में नियंत्रण सरकार है। ये प्रतिबंध ही राजनीतिक शक्ति द्वारा व्यक्ति की स्वतंत्रता के हनन से बचाव व्यस्त करते हैं। इसलिए पाश्चात्य संविधान में राजनीतिक शक्ति पर सुनिश्चित नियंत्रण व्यवस्था ही मूल तत्व है, और इसलिए इसकी जो इसका एक दार्शनिक आधार है वेस्टर्न कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म का, वो यही है व्यक्ति की स्वतंत्रता, राजनीतिक समानता, सामाजिक व आर्थिक न्याय तथा लोक कल्याण की साधना। नेक्स्ट आता है देर इज़ अ मार्क्सिस्ट कंसेप्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म या फिर कम्युनिस्ट कंसेप्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म। इन सोशलिस्ट कंट्रीज लाइक द चाइना, द कॉन्स्टिट्यूशन इज नॉट एन एंड इन इटसेल्फ, इट जस्ट अ मीन्स टू इम्प्लीमेंट द आइडियोलॉजी ऑफ साइंटिफिक सोशलिज्म। The purpose of having the constitution is not to limit the power of government, but to make them so vast and comprehensive that the idol of worker state is realized and a new type of state came into being. The aim of the constitution in communist country is not to ensure the justice, liberty and freedom, but to see the enemies of the socialism. The constitutionalism is based on the principle of Marx-Leninism. So according to it, not the constitution of state but the policy of communist party is supreme. So communist constitution is interpreted on these grounds, that is the supremacy of economic aspect of political aspect, there is a sovereignty of a class, and there is a basic equality. So there is a similarity in the political structure of communist country with the western countries, but there is a lot of difference in the theory and practice and the functioning of communist government. So we find that constitutionalism as we see the western countries is not seen in the communist countries. The constitutionalism is different in communist countries from constitutionalism of western countries. So aapne kya dekha ki jo western concept hai it ya fir jo communist country hai that is different from the western concept, kyunki isme supremacy kiski hai of economic aspect over the political aspect, there is a basic equality and the sovereignty of a class.
सो जनरली अगर हम इसको संविधानवाद की अगर हम साम्यवादी अवधारणा देखें तो सरकार और राजनीतिक शक्ति के बारे में साम्यवादियों की धारणा पाश्चात्य उदारवादी धारणा से एकदम अलग है। साम्यवादी सरकार की पूंजीपतियों के हाथ की कठपुतली मानते हैं जो धनिक वर्ग की निधन वर्गों में रक्षा के ही कार्य करती है। ये बात हम कह सकते हैं। अतः अगर हम इसकी संविधानवाद की साम्यवादी अवधारणाओं का स्पष्टीकरण करके साम्यवाद के आधारभूत मान्यताओं के संदर्भ में किया है देखें तो हम देखेंगे कि इसकी जो मान्यताएँ निम्नलिखित हैं जो हैं जो इम्पोर्टेंट है जो हम डिस्कस कर सकते हैं या जो हैं जनरली जैसे कि सामाजिक जीवन में शक्ति के आर्थिक पहलू की सर्वोच्चता, समाज में आर्थिक शक्ति से संपन्न वर्ग का प्रभुत्व और राजनीतिक शक्ति का आर्थिक शक्ति के अधीन होना। अतः आर्थिक शक्ति को सार्वजनिक सत्ता के अधीन बनाने के लिए साम्यवादी समाजों में प्राय कुछ निम्न संस्थागत व्यवस्थाओं को प्रमुखता दी जाती है जैसे कि उत्पादन व वितरण के साधनों पर सार्वजनिक स्वामित्व, संपत्ति का समान वितरण, राजनीतिक शक्ति पर साम्यवादी दल का एकाधिकार। अतः इन अ शॉर्ट या इन अ नटशेल आप कह सकते हैं कि जो संविधानवाद की जो साम्यवादी अवधारणा है वो वेस्टर्न कॉन्सेप्ट है, वो बिल्कुल टोटली डिफरेंट है। इसके अनुसार उत्पादन व वितरण के साधनों पे जो एक सार्वजनिक स्वामित्व व संपत्ति का समान वितरण ऐसी आधारभूत व्यवस्था हैं जो राजनीति शक्ति के दुरुपयोग को प्रभावशाली ढंग से रोकती है और संविधानवाद के आदर्शों को व्यवहार में कुछ लोगों को नहीं सब नागरिकों को उपलब्ध कराती है। सो आफ्टर हम देखेंगे कि वेस्टर्न कॉन्स्टिट्यूशनिज्म के बाद और कम्युनिस्ट कॉन्स्टिट्यूशन के बाद अब हम देखते हैं एज अ कॉन्स्टिट्यूशनिज्म इन द डेवलपिंग कंट्रीज। जनरली द कंट्रीज ऑफ एशिया एंड अफ्रीका हैव आल्सो अडॉप्टेड सम कॉन्स्टिट्यूशन एंड आफ्टर देयर अटेनमेंट ऑफ इंडिपेंडेंस फ्रॉम द कॉलोनियल पावर्स द एक्सपीरियंस ऑफ कॉन्स्टिट्यूशनल गवर्नमेंट इन यूरोप हैज इन्फ्लुएंस्ड कंसिडरेबली द कॉन्स्टिट्यूशन मेकिंग इन दिस कंट्रीज। It can also be found that the failure of the constitutional state has led to the collapse of popular system and its replacement by a system of military rule. That should be regarded as a breakdown of constitutionalism in most of the countries of the third world. In case of संविधानवाद में आप कह सकते हो in constitutionalism in developing countries may however be said to have some broad features. जैसे कि लाइक सम कंट्रीज लाइक इंडिया एंड श्रीलंका हैव बीन एबल टू इनकॉर्पोरेट द वैल्यूज ऑफ देयर वेस्टर्न, कि उन्होंने वेस्टर्न कॉन्स्टिट्यूशनिज्म को कुछ लिया, उनसे कुछ आप कह सकते हैं कि उनसे एक्सेप्ट लिया है। नेक्स्ट टू एस्टैब्लिश द रिक्वायरमेंट ऑफ सोशल एंड इकोनॉमिक वेलफेयर ऑफ द सोसाइटी, दीज डेवलपिंग स्टेट्स एडॉप्टेड द वैल्यूज ऑफ लिबर्टी, इक्वालिटी एंड जस्टिस। Few countries curb the essential liberties to solve the economic problems. It shows the inclination of these countries towards a Marxist concept. यानी आप ये कह सकते हैं कि विकासशील देशों में जो संविधानवाद है अभी तक एक वहाँ पे अभी तक स्टेबिलिटी नहीं है ढंग से, एक मतलब एक इंस्टेबिलिटी के दौर से गुजर रहा है और उसके कुछ ऐसे प्रॉब्लम्स हैं स्टिल इन देशों में। अनेक ऐसी पॉलिटिकल प्रॉब्लम्स हैं जैसे कि फॉर यू कैन से देर इज़ अ राजनीतिक स्थायित्व की समस्या, ऑफ डेवलपमेंट, सुरक्षा की खोज, राजनीतिक सत्ता की यू कैन से लेजिटिमेसी की समस्या, आधुनिकीकरण में रुकावटों की समस्या, राजनीतिक संरचनों विकल्पों में चुनावों की समस्या आदि, तो ये जिसमें संविधानवाद के आधार निश्चित नहीं हो पाए हैं। तो इसलिए विकासशील देशों की कुछ समस्याओं के बावजूद भी हम इसके कुछ ऐसे फीचर्स देते हैं जैसे कि कॉन्स्टिट्यूशनिज्म के, जैसे कि संविधानवाद निर्माण की अभी भी एक अवस्था में है। संविधानवाद मिश्रित प्रकृति रखता है, संविधानवाद प्रवाह के दौर में है और संविधानवाद दिशा रहित चरण में है। सो हम कह सक रहे हैं कि इन नक्शेल की संविधानवाद के विकासशील राज्यों की अवधारणा के में साध्य में पाश्चात्य अवधारणा के समान है,
परंतु साधनों की दृष्टि में ये अवधारणा साम्यवादी विचारधारा के समीप लगती है। थैंक यू।